दोस्तों एजोला जो कि पानी में तैरता हुआ फन है वो किसानों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। गाय भैंस बकरी हाँस मुर्गी और मछलियों को खिलाने के अलावा एजोला को सबसे ज़्यादा धान के खेत में इस्तेमाल किया जाता है। धान के खेत में एजोला बायो फर्टिलाइजर का काम करता है जिससे धान की उत्पादन बढ़ता है। क्योंकि एजोला धान के खेत में नीले हरे शैवाल एनाविना के साथ मिलते हैं और हवा में रहने वाला नाइट्रोजन को मिट्टी में अमोनिया के रूप में स्थिर कर देते हैं जिसे पौधे डायरेक्टली लेते हैं। एजोला एक ऐसी फंड है जो बहुत तेजी से बढ़ता है। खेत में धान के पौध लगाने के एक हफ्ते बाद इसे खड़े पानी में लगभग 100 से 200 किलो प्रति एकड़ के दर से डाला जाता है जो 2 से 3 हफ्ते में पूरे खेत में फैल जाता है, जिसका वजन लगभग 8 से 10 टन तक होता है जो लगभग 40 किलो तक नाइट्रोजन धान के खेत में उपलब्ध करा देते हैं। जब फसल बड़ा होता है तो एजोला सूख के मिट्टी में मिल जाता है जिससे जमीन का ऑर्गेनिक कार्बन भी बढ़ता है। इसके अलावा एजोला का इस्तेमाल खेत में पानी को ज्यादा दिन रखने के लिए यानी पानी की बाष्पीकरण को रोकने के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा एजोला के इस्तेमाल से खेत में खरपतवार भी कम देखने को मिलता है। इतने सारे फायदे के साथ साथ एजोला का कुछ लिमिटेशन भी है, जो कि खेत में अगर पानी की कमी है तो ये ठीक से फैल नहीं पाता, जिससे जितना फायदा हमें मिलना चाहिए वो फायदा नहीं मिल पाता। इसके अलावा किसान को इसे पहले से ही सीमेंटेड क्यारी में या फिर मिट्टी के कोई पीट में ग्रो करके रखना पड़ता है ताकि वो धान के खेत में सही समय पर इसे डाल सके। बहुत ज्यादा टेम्परेचर में यानी 35 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर एजोला भूरे कलर का हो जाता है और जलने लगता है। इसके अलावा एजोला के इस्तेमाल में मेहनत एक बड़ा फैक्टर है जो ज्यादातर किसान नहीं करना चाहते, जिससे कुछ खास इलाके में इसका इस्तेमाल सीमित हो गया है। लेकिन एजोला को उगाना बहुत ही आसान है। खेती के अलावा पशु के हरे चारा के रूप में इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें हमारा बहुत सारा फायदा मिलेगा। एजोला को कैसे ग्रो कर सकते हैं इसके बारे में एक डिटेल वीडियो हम ऑलरेडी शेयर किए हैं, आप हमारे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ये टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। मिलते हैं एक नए वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।